आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे मिरर क्यूब, बेस्ट बजट मिरर क्यूब। इसका बॉक्स ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले बॉक्स में सिर्फ एक मिरर क्यूब मिलता है। अगर इसके फर्स्ट लुक की बात की जाए तो लुक इसकी काफ़ी अच्छी है। ये बेस्ट बजट है, किसी लोकल कंपनी का है, क्यूब सीरीज़ कंपनी का। इसकी टर्निंग की बात की जाए तो इतनी कोई ख़ास अच्छी टर्निंग नहीं है इसकी, और है भी ये ड्राई है। आप देख सकते हैं अंदर से ये ड्राई है बिल्कुल, इसमें ल्यूब बिल्कुल भी नहीं लगा हुआ। अगर इस पर डिटेल वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देखो वीडियो और सब्सक्राइब यार।